अगर आप भी परेशान हैं पुरानी से पुरानी खांसी से, आप इलाज करा चुके हैं तब भी खांसी ठीक नहीं हो पा रही है, तो मैं आपको बताऊंगा एक घरेलू नुस्खा। आपको सिर्फ करना इतना है कि आपके घर के आसपास से आपको दुकान पे जाके पान लेके आने हैं, उनका रस निकालना है। लगभग 2 चम्मच रस के अंदर आपको आधा चम्मच शहद मिलाना है, और जो भी पेशेंट हैं, जो भी रोगी हैं, उनको शाम के वक्त में इसका सेवन कराएं, तो आप देखेंगे पुराने से पुरानी खांसी के अंदर उनको पूरी तरीके से आराम मिलेगा।